भाई बता दे एक बार। कलेजा और पथरी है। कलेजा पथरी है भाई। आज रूम का स्टाफ लोग हम लोग इसी को खाने वाले हैं। अरे स्टाफ में यार हम लोग दो आदमी हैं, दो आदमी खाएंगे। कलर तो देखो भाई, सबसे ज्यादा तो प्यारा ये वाला लगता है भाई मेरे को। ये बहुत प्यारा है भाई। चिकन के अंदर कहीं नहीं डबल में भाई तो टेस्ट ही पता नहीं चलता यार। सबसे मजेदार टेस्ट तो इसी में आता है। जो एक बार खाया है ना उसी को पता चलेगा कि वो चीज़ क्या है।